नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आयुर्वेदिक उपाय के बारे में जो सदियों से हमारे घरों में खांसी, गले की खराश और सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं के लिए उपयोग किया जाता रहा है। बदलते मौसम के साथ जब शरीर का संतुलन बिगड़ता है, तब ये छोटी छोटी परेशानियां हमें काफी असहज कर देती हैं। ऐसे समय में आयुर्वेद हमें एक प्राकृतिक और सुरक्षित रास्ता दिखाता है। इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे कोफोल टैबलेट्स के बारे में। यह क्या हैं, कैसे काम करती हैं, इनके फायदे क्या हैं और किन लोगों के लिए यह सबसे ज्यादा लाभकारी हो सकती हैं। सबसे पहले समझते हैं कि खांसी और गले की समस्या होती क्यों है। जब हमारे शरीर में कफ दोष बढ़ जाता है तो यह गले और श्वसन तंत्र में जमा होने लगता है। इसके कारण गले में खराश, बलगम और लगातार खांसी की समस्या शुरू हो जाती है। ठंडी चीजें खाना, धूल धुआं, मौसम का अचानक बदलना और कमजोर इम्यूनिटी इसके मुख्य कारण होते हैं। अब सवाल उठता है कि कोफोल टैबलेट्स इसमें कैसे मदद करती हैं। कोफोल टैबलेट्स एक आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है जिसमें कई प्राकृतिक जड़ी बूटियों का मिश्रण होता है। ये जड़ी बूटियां शरीर के कफ दोष को संतुलित करने में मदद करती हैं और गले को अंदर से राहत पहुंचाती हैं। यह न सिर्फ लक्षणों को कम करती हैं, बल्कि समस्या की जड़ पर काम करती हैं। इन टैबलेट्स का सबसे बड़ा फायदा यह है कि यह नेचुरल होती हैं और आमतौर पर इनके साइड इफेक्ट्स बहुत कम होते हैं। इसलिए यह बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक लगभग सभी के लिए सुरक्षित मानी जाती हैं। हालांकि उपयोग से पहले डॉक्टर की सलाह लेना हमेशा बेहतर रहता है। अब बात करते हैं इसके प्रमुख फायदों की। पहला फायदा, खांसी में राहत। अगर आपको सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी है तो कोफोल टैबलेट्स दोनों में मदद कर सकती हैं। यह गले में जमा कफ को ढीला करके बाहर निकालने में सहायता करती है। दूसरा फायदा, गले की खराश को शांत करना। जब गले में जलन या दर्द होता है तो यह टैबलेट्स गले की परत को आराम देती हैं और सूजन को कम करती हैं। तीसरा फायदा, सर्दी जुकाम में राहत। नाक बंद होना, छींक आना और सिर भारी लगना ये सब सर्दी के लक्षण हैं। कोफोल टैबलेट्स इन लक्षणों को धीरे धीरे कम करने में मदद करती हैं। चौथा फायदा, इम्यूनिटी को सपोर्ट करना। इनमें मौजूद जड़ी बूटियां शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी मदद करती हैं, जिससे बार बार सर्दी जुकाम होने की संभावना कम हो जाती है। अब बात करते हैं कि इसे कैसे लिया जाता है। आमतौर पर कोफोल टैबलेट्स को दिन में 2 से 3 बार लिया जाता है, लेकिन सही मात्रा व्यक्ति की उम्र और स्थिति पर निर्भर करती है। इसलिए सही डोज के लिए किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह जरूर लें। इसके साथ ही कुछ घरेलू उपाय अगर आप अपनाते हैं तो आपको और भी बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। जैसे गर्म पानी पीना, हल्दी वाला दूध लेना और भाप लेना। ये सभी उपाय मिलकर आपके गले और श्वसन तंत्र को तेजी से ठीक करने में मदद करते हैं। अब एक महत्वपूर्ण बात, अगर आपकी खांसी 2 हफ्ते से ज्यादा समय तक बनी रहती है या बहुत ज्यादा तेज है तो इसे नजरअंदाज न करें। तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। आयुर्वेद हमें सिखाता है कि शरीर को प्राकृतिक तरीके से संतुलित रखना ही सबसे बड़ी दवा है। इसलिए अपनी दिनचर्या और खानपान का ध्यान रखना भी उतना ही जरूरी है जितना दवा लेना। अंत में यही कहना चाहेंगे कि कोफोल टैबलेट्स एक सरल, सुरक्षित और प्रभावी आयुर्वेदिक विकल्प हो सकता है उन लोगों के लिए जो बार बार खांसी और गले की समस्याओं से परेशान रहते हैं। दोस्तों, हमने पहले भाग में समझा कि कोफोल टैबलेट्स क्या हैं और ये खांसी, गले की खराश और सर्दी जुकाम में कैसे मदद करती हैं। अब इस भाग में हम और गहराई से जानेंगे कि इन टैबलेट्स में मौजूद आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हमारे शरीर पर किस तरह असर डालती हैं।
आयुर्वेद के अनुसार हमारा शरीर 3 दोषों वात, पित्त और कफ से मिलकर बना है। जब इनमें से कोई भी दोष असंतुलित होता है तो बीमारियां जन्म लेती हैं। खांसी और सर्दी जुकाम का मुख्य कारण कफ दोष का बढ़ना होता है। कोफोल टैबलेट्स खास तौर पर कफ दोष को संतुलित करने के लिए बनाई गई हैं। इनमें शामिल जड़ी बूटियां न सिर्फ कफ को कम करती हैं, बल्कि श्वसन तंत्र को मजबूत भी बनाती हैं। अब आइए जानते हैं कुछ प्रमुख जड़ी बूटियों के बारे में। तुलसी को आयुर्वेद में एक शक्तिशाली औषधि माना जाता है। यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है और गले के संक्रमण को कम करने में मदद करती है। जब आप कोफोल टैबलेट्स लेते हैं तो तुलसी का प्रभाव आपके शरीर में धीरे धीरे फैलता है और आपको अंदर से राहत मिलती है। अदरक गर्म तासीर वाला होता है और यह कफ को पिघलाने में मदद करता है। यह गले की सूजन को कम करता है और खांसी को शांत करता है। मुलेठी गले के लिए बहुत फायदेमंद होती है। यह गले को मुलायम बनाती है और सूखी खांसी में राहत देती है। पिप्पली यह एक आयुर्वेदिक मसाला है जो पाचन को सुधारता है और श्वसन तंत्र को मजबूत करता है। यह कफ को बाहर निकालने में सहायक होता है। इन सभी जड़ी बूटियों का संयोजन कोफोल टैबलेट्स को एक प्रभावी आयुर्वेदिक उपाय बनाता है। अब एक छोटी सी कहानी के माध्यम से समझते हैं। राहुल, जो एक ऑफिस में काम करता था, अक्सर बदलते मौसम में खांसी और जुकाम से परेशान रहता था। हर बार उसे एलोपैथिक दवाइयां लेनी पड़ती थीं, जिससे उसे थोड़ी देर के लिए आराम मिलता, लेकिन समस्या बार बार लौट आती। एक दिन उसके दादाजी ने उसे आयुर्वेदिक उपाय अपनाने की सलाह दी और कोफोल टैबलेट्स लेने को कहा। शुरुआत में राहुल को थोड़ा संदेह था, लेकिन उसने नियमित रूप से इन टैबलेट्स का सेवन करना शुरू किया। कुछ ही दिनों में उसने महसूस किया कि उसकी खांसी कम हो रही है, गले की खराश भी धीरे धीरे खत्म हो रही है और सबसे खास बात, उसकी इम्यूनिटी भी बेहतर हो रही है। यह कहानी हमें बताती है कि आयुर्वेदिक उपाय धीरे धीरे काम करते हैं, लेकिन उनका असर लंबे समय तक रहता है। अब बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण सावधानियों की। अगर आप गर्भवती हैं या किसी गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं तो किसी भी आयुर्वेदिक दवा को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। बच्चों के लिए डोज अलग हो सकती है, इसलिए बिना सलाह के उन्हें दवा न दें। इसके अलावा अगर आपको किसी जड़ी बूटी से एलर्जी है तो पहले उसकी जानकारी जरूर लें। अब बात करते हैं कि आप अपनी दिनचर्या में क्या बदलाव कर सकते हैं। सुबह जल्दी उठना, योग और प्राणायाम करना, गुनगुना पानी पीना और ठंडी चीजों से परहेज करना, ये सभी छोटे छोटे कदम आपके स्वास्थ्य को बेहतर बना सकते हैं। प्राणायाम जैसे अनुलोम विलोम और कपालभाति श्वसन तंत्र को मजबूत बनाते हैं और कफ को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। इसके साथ ही अगर आप अपनी डाइट में हल्दी, अदरक और तुलसी जैसी चीजें शामिल करते हैं तो आपको अतिरिक्त फायदा मिलेगा। दोस्तों, आज की तेज रफ्तार जिंदगी में हम अक्सर अपनी सेहत को नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन जब शरीर बीमार पड़ता है तब हमें उसकी कीमत समझ आती है। इसलिए जरूरी है कि हम समय रहते अपनी सेहत का ध्यान रखें और प्राकृतिक उपायों को अपनाएं। अंत में यही कहना चाहेंगे कि कोफोल टैबलेट्स सिर्फ एक दवा नहीं, बल्कि एक आयुर्वेदिक समाधान है जो हमें प्रकृति के करीब लाता है और हमारे शरीर को अंदर से मजबूत बनाता है। अब तक हमने कोफोल टैबलेट्स के फायदे, उनकी जड़ी बूटियों और उनके असर को समझा। इस भाग में हम खांसी के प्रकार, उनके कारण और उनके लिए सही आयुर्वेदिक दृष्टिकोण को विस्तार से जानेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि खांसी एक बीमारी नहीं बल्कि एक लक्षण है।
यह हमारे शरीर का एक रक्षा तंत्र है जो श्वसन मार्ग को साफ रखने के लिए काम करता है। लेकिन जब यह लंबे समय तक बनी रहती है तो यह परेशानी का कारण बन जाती है। आयुर्वेद में खांसी को कास कहा जाता है और इसे मुख्य रूप से 5 प्रकारों में बांटा गया है। लेकिन यहाँ हम 2 मुख्य प्रकारों पर ध्यान देंगे, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी में गले में खुजली होती है लेकिन बलगम नहीं निकलता। यह आमतौर पर गले की सूजन, एलर्जी या वायरल संक्रमण के कारण होती है। इसमें गला बार बार सूखता है और खांसी रुकने का नाम नहीं लेती। ऐसी स्थिति में कोफोल टैबलेट्स गले को नमी देने और सूजन को कम करने में मदद करती हैं। इसमें मौजूद मुलेठी और तुलसी जैसी जड़ी बूटियां गले की परत को शांत करती हैं। बलगम वाली खांसी इस प्रकार की खांसी में गले और छाती में कफ जमा हो जाता है। खांसने पर बलगम बाहर आता है जिससे कुछ राहत मिलती है। यह आमतौर पर सर्दी, संक्रमण या धूल धुएं के कारण होती है। कोफोल टैबलेट्स इस स्थिति में कफ को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद करती हैं। अदरक और पिप्पली जैसे तत्व इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब बात करते हैं कि मौसम का हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है। जब मौसम बदलता है, जैसे गर्मी से सर्दी या सर्दी से गर्मी, तो हमारे शरीर को खुद को एडजस्ट करने में समय लगता है। इस दौरान हमारी इम्यूनिटी थोड़ी कमजोर हो जाती है, जिससे हम आसानी से सर्दी, जुकाम और खांसी का शिकार हो जाते हैं। इसलिए मौसम के अनुसार अपनी दिनचर्या और खानपान में बदलाव करना जरूरी है। सर्दियों में गर्म चीजें खाएं, ठंडी हवा से बचें और गुनगुना पानी पिएं। गर्मियों में हल्का भोजन करें, पानी ज्यादा पिएं और शरीर को ठंडा रखें। अब बात करते हैं कुछ प्रभावी घरेलू उपायों की, जो कोफोल टैबलेट्स के साथ मिलकर और भी बेहतर असर दे सकते हैं। पहला उपाय अदरक और शहद। अदरक का रस और शहद मिलाकर लेने से खांसी में तुरंत राहत मिलती है। यह गले को गर्माहट देता है और संक्रमण को कम करता है। दूसरा उपाय हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 गिलास हल्दी वाला दूध पीने से गले की सूजन कम होती है और नींद भी अच्छी आती है। तीसरा उपाय भाप लेना। भाप लेने से नाक और गले में जमा कफ ढीला हो जाता है और सांस लेने में आसानी होती है। चौथा उपाय नमक वाले पानी से गरारे। यह गले के संक्रमण को कम करने का एक आसान और प्रभावी तरीका है। अब एक और छोटी कहानी के माध्यम से समझते हैं। सीमा, जो एक स्कूल टीचर है, हर सर्दी के मौसम में गले की समस्या से परेशान हो जाती थी। लगातार बोलने के कारण उसका गला जल्दी खराब हो जाता था। उसने कोफोल टैबलेट्स के साथ साथ कुछ घरेलू उपाय अपनाने शुरू किए, जैसे सुबह गुनगुना पानी पीना, दिन में भाप लेना और रात को हल्दी वाला दूध लेना। कुछ ही हफ्तों में उसने महसूस किया कि उसका गला पहले से ज्यादा मजबूत हो गया है और उसे बार बार खांसी नहीं होती। इससे हमें यह सीख मिलती है कि जब हम आयुर्वेदिक दवा और सही जीवन शैली को साथ में अपनाते हैं तो परिणाम और भी बेहतर होते हैं। अब एक जरूरी बात, हमेशा यह ध्यान रखें कि किसी भी दवा का असर व्यक्तिविशेष पर अलग अलग हो सकता है। इसलिए अपने शरीर की प्रतिक्रिया को समझना जरूरी है। अगर आपको किसी भी प्रकार की असुविधा महसूस हो तो तुरंत दवा बंद करें और डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों, स्वास्थ्य ही सबसे बड़ी संपत्ति है और इसे बनाए रखने के लिए हमें प्रकृति के साथ जुड़ना होगा। आयुर्वेद हमें यही सिखाता है, संतुलन में रहना, प्राकृतिक रहना और अपने शरीर की सुनना। कोफोल टैबलेट्स इसी दिशा में एक छोटा लेकिन प्रभावी कदम हो सकता है। अब तक हमने खांसी के प्रकार, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के लाभ और घरेलू उपायों के बारे में विस्तार से समझा।
इस भाग में हम बात करेंगे अलग अलग आयु वर्ग के लोगों के लिए कोफोल टैबलेट्स का उपयोग कैसे फायदेमंद हो सकता है और किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों की। बच्चों की इम्यूनिटी अभी विकसित हो रही होती है, इसलिए वे जल्दी सर्दी जुकाम और खांसी की चपेट में आ जाते हैं। स्कूल, धूल मिट्टी और मौसम में बदलाव, ये सभी कारण बच्चों के स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। ऐसे में अगर बच्चे को हल्की खांसी या गले में खराश हो तो आयुर्वेदिक उपाय एक सुरक्षित विकल्प हो सकते हैं। कोफोल टैबलेट्स सही मात्रा में और डॉक्टर की सलाह के अनुसार बच्चों के लिए उपयोगी हो सकती हैं। लेकिन ध्यान रखें, बच्चों को कभी भी बिना सलाह के दवा न दें। उनकी डोज वयस्कों से अलग होती है और अगर खांसी ज्यादा दिन तक बनी रहे तो तुरंत जांच कराएं। अब बात करते हैं युवाओं की। आज के समय में युवा वर्ग सबसे ज्यादा व्यस्त जीवन जी रहा है। देर रात तक जागना, अनियमित खानपान और तनाव, ये सभी चीजें इम्यूनिटी को कमजोर कर देती हैं। युवाओं में अक्सर सूखी खांसी, गले में खराश और एलर्जी देखने को मिलती है। ऐसे में कोफोल टैबलेट्स एक नेचुरल सपोर्ट के रूप में काम कर सकती हैं। इसके साथ ही अगर युवा अपनी दिनचर्या में थोड़ा बदलाव करें, जैसे समय पर सोना, संतुलित आहार लेना और नियमित व्यायाम करना, तो वे इन समस्याओं से काफी हद तक बच सकते हैं। अब बात करते हैं बुजुर्गों की। बढ़ती उम्र के साथ शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। बुजुर्गों को अक्सर पुरानी खांसी, सांस लेने में दिक्कत और गले की समस्या होती है। ऐसे में आयुर्वेदिक दवाएं जैसे कोफोल टैबलेट्स धीरे धीरे लेकिन सुरक्षित तरीके से राहत प्रदान कर सकती हैं। बुजुर्गों के लिए खास ध्यान रखने वाली बातें। हमेशा डॉक्टर की सलाह लें, दवा की मात्रा सही रखें और साथ में गर्म पानी और हल्का भोजन लें। अब बात करते हैं लंबे समय तक रहने वाली खांसी के बारे में। अगर खांसी 2 से 3 हफ्तों से ज्यादा समय तक बनी रहती है तो यह किसी गहरी समस्या का संकेत हो सकती है, जैसे एलर्जी, अस्थमा या संक्रमण। ऐसे मामलों में केवल घरेलू उपाय या सामान्य दवा पर्याप्त नहीं होती। सही जांच और उपचार जरूरी होता है। इसलिए अगर आपकी खांसी लंबे समय तक ठीक नहीं हो रही तो इसे नजरअंदाज न करें। अब बात करते हैं इम्यूनिटी को मजबूत करने के कुछ उन्नत आयुर्वेदिक तरीकों की। पहला, काढ़ा तुलसी, अदरक, काली मिर्च और दालचीनी से बना काढ़ा शरीर को अंदर से मजबूत बनाता है। दूसरा, च्यवनप्राश। यह एक प्राचीन आयुर्वेदिक टॉनिक है जो शरीर की ताकत और इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तीसरा, योग और प्राणायाम, अनुलोम विलोम, भस्त्रिका और कपालभाति जैसे प्राणायाम श्वसन तंत्र को मजबूत बनाते हैं। अब एक प्रेरणादायक कहानी। अमित, जो एक 55 वर्षीय व्यक्ति हैं, पिछले कई सालों से खांसी और सांस की समस्या से परेशान थे। उन्होंने कई तरह की दवाएं लीं, लेकिन उन्हें स्थायी राहत नहीं मिली। एक दिन उन्होंने आयुर्वेद अपनाने का फैसला किया। उन्होंने कोफोल टैबलेट्स के साथ साथ अपनी जीवन शैली में बदलाव किया। सुबह योग करना शुरू किया, खानपान सुधारा और नियमित रूप से काढ़ा पीना शुरू किया। धीरे धीरे कुछ महीनों में उन्होंने महसूस किया कि उनकी खांसी कम हो रही है, सांस लेने में आसानी हो रही है और उनका शरीर पहले से ज्यादा ऊर्जावान महसूस कर रहा है। यह कहानी हमें सिखाती है कि सही दिशा में छोटे छोटे कदम भी बड़े बदलाव ला सकते हैं। दोस्तों, स्वास्थ्य एक यात्रा है, कोई मंजिल नहीं। हमें रोज अपने शरीर का ध्यान रखना होता है। कोफोल टैबलेट्स इस यात्रा में एक सहायक बन सकती हैं, लेकिन असली बदलाव हमारी आदतों और जीवन शैली से आता है। अंत में यही कहना चाहेंगे, प्राकृतिक रहें, संतुलित रहें और स्वस्थ रहें। ऐसी आयुर्वेदिक जानकारी रोज पाएं। दोस्तों,
आप सभी के प्यार और सहयोग की बदौलत हमारे चैनल पर 23,000 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं, जिसके लिए मैं आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। अब हमें 3,000 घंटे का वॉच टाइम पूरा करना है, ताकि हमारा चैनल पूरी तरह से मोनेटाइज हो सके और मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही उपयोगी और अच्छी वीडियो लाता रहूं। इसलिए अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके हमारा साथ दें। आपका हर एक सहयोग मेरे लिए बहुत ही मूल्यवान है। उम्मीद है दोस्तों यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।